کو تاریخ بنانے والوں کو داد و تحسین سے نوازنا ہے. آپ کے روبرو عزیز قریشی وہ شخصیت ہے جس نے جوہر یونیورسٹی کے سیکولر کردار کو قائم کیا ہے, اپنے عہدے کی پرواہ نہیں کی ہے, ان کے لیے تالیاں بجائیے جناب عزیز قریشی, اور ان سے ان کا خطبہ ہم سماعت کریں گے, اور ہم سماعت کر رہے ہیں تاریخ بنانے والوں سے ان کے جذبات. مجاہد ملت, میرے دوست بھائی محبوب آدمی صاحب, جناب معروف آدمی صاحب ڈائس پر بیٹھے ہوئے موجود شورا حضرات, شاعرات, دوستوں, ساتھیوں, یہ اعظم گڑھ کی اس تاریخی سرزمین پر میں آپ کے بیچ حاضر ہوا ہوں, یہ میں سے اپنے لیے ایک بہت ہی خوش نصیبی کا موقع سمجھتا ہوں. یہ سرزمین اعظم گڑھ کی جس کے کارنامے یہاں کے علماء, جنگ آزادی کے مجاہد, یہاں کے ادیب, شعرا اور سماجی کام کرنے والے جنہوں نے اپنے خون کا پسینہ بنا کر تاریخ کے سواد پر کارناموں کی کہانی لکھی ہے, اعظم گڑھ کے لیے ایک قابل فخر علاقہ ہے. اعظم گڑھ نے مدارس کے ذریعے ہندوستان میں آزادی کی تحریک کی بنیاد ڈالی ہے. جناب شاعر نے کہا, ہزاروں علماء پھانسی میں چڑھا دیے گئے, توپ کے دہانوں سے اڑا دیے گئے, مان کے اور ان کی تاریخ جگہ کبھی بھرائی نہیں جا سکتی. لیکن یہ بدقسمتی کی بات ہے, المیہ ہے ملک کا, تاریخ کا اور دیش کا, اعظم گڑھ کو خاص طور سے آج ہمارے سرکاری ادارے کا سامنا کرنا پڑا ہے. اعظم گڑھ کے نوجوانوں کو جان بوجھ کر آج ملک کے مختلف حصوں میں پریشان کیا گیا ہے. اعظم گڑھ کے نوجوانوں کو آتنکوادی کے ساتھ گرفتار کیا جا رہا ہے, اور شرم کی بات ہے ہم سب کے لیے کہ 8-8 سال عدالت میں ان کے مقدمے پینڈنگ رہتے ہیں, جب تک چھوڑ دی جاتی ہیں. لیکن میں پوچھنا چاہوں گا سرکار سے کہ وہ 8-10 سال ان کی زندگی کے جو ضائع ہو گئے, برباد ہو گئے, اس کا معاوضہ کیا ہے, اس کا بدلہ کیا ہے, کون پورا کرے گا اس خان کو؟ یہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ دیش کے, ابھی شورا حضرات نے کہا کہ دیش کے مسلمانوں کو, وطن کے مسلمانوں کو ہندوستان سے وفاداری کا ثبوت دینا چاہیے. ہمارے بزرگوں نے اگر پاکستان بنایا تو ہم آج تک غدار ہیں, وفادار نہیں ہیں دیش کے. دوستوں اور ساتھیوں, تاریخ کی کرمٹیں عجیب ہوتی ہیں, اور جب پاکستان بنا تو اس بات کو لوگ یاد نہیں رکھتے کہ تب بھی ہزاروں لاکھوں مسلمان اس دیش میں تھے جو مہاتما گاندھی اور کانگریس کے فالوور تھے, جو جھنڈا اٹھائے ہوئے تھے قوم پرستی کا. یہ اس زمانے کی بات ہے. مولانا آزاد کا اخبار الہلال آج بھی گواہ ہے اس کا. مولانا نے لکھا تھا کہ ہندوستان کی آزادی کے لیے جدوجہد کرنا ہر ہندوستانی کا فرض ہے, انگریزوں کی غلامی کی بڑی کاٹ دینا یہ ہمارا سب کا وطن کا فریضہ ہے, سارے ہندوستانیوں کا. لیکن جہاں تک مسلمانوں کا سوال ہے, یہ مسلمانوں کے لیے مذہبی فریضہ بھی ہے, ان کی ایک ریلیجس ڈیوٹی بھی ہے. کیوں کہ اسلام کا پیغام ہے, قرآن کریم کی تعلیم ہے, ہمارا عقیدہ ہے, ہمارا مذہب ہے کہ جس ملک میں رہو وہاں کے وفادار رہو, اور اس ملک کی آن بان کے لیے اپنے خون کا آخری قطرہ بہا دو, جھنڈے کی شان کو جھنڈے نہیں دو. اور آج
मुसलमान जब ताली चोरा को आप उल्टेंगे तो देखेंगे कि मुसलमानों ने जहां भी रहे हैं वो अपने पर चिरागी की है। आज कितने लोग जानते हैं कि हड्डी घाटी की लड़ाई में अकबर की फौजों के सिपहसालार थे राजा मानसिंह, लेकिन महाराणा प्रताप की फौजों के सिपहसालार थे हकीम खान सूर, और हजारों प्राणों ने अपने बादशाह के लड़ते हुए अकबर के खिलाफ हड्डी घाट की जमीन पर अपने खून से बहुत तारीफ की है। अब्दारी ने हमला किया हिंदुस्तान पर, उस वक्त मरेगा गए सिपहसालार थे फौज के, उनके जो तोफाना था जाए थे इब्राहिम गांधी को लिखा अहमद शाह अब्दारी ने कि तू मुसलमान है और मेरा साथ नहीं दे रहा है, कब्र के साथ दे रहा है। गांधी ने जवाब दिया उसको कि वो तेरा इस्लाम है, मेरा इस्लाम ये है कि अपने मुल्क का और अपने मालिक का हमारा रहूं, मुल्क के लिए अभियान प्रभाव। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि हम इस मुल्क में बराबर के हकदार हैं, इस मुल्क में किसी को ये इख्तियार नहीं है कि हिंदुस्तान के मुसलमान से उसकी वफादारी का सबूत मांगे। और मैं आपसे कहता हूं कि अगर आपसे कोई मांगे कि सबूत कि इस मुल्क की वफादार हो या नहीं हो, इस मुल्क की लॉयल्टी तुम्हारी है या नहीं है, तो आप गला पकड़ लीजिए उसका, किसी वक्त नहीं है कि आपसे उन्हें जरूर मांगे। किसी से डरने की जरूरत नहीं है, आपको सीना फड़ाकर सर उठाकर शान से धंधा कहिए और ये कहिए कि हम इस मुल्क में पला हुए हैं, यहाँ जिंदा है, यही दम होंगे, कोई ताकत नहीं है किसी की कि हमको इस मुल्क से बाहर कर सके। ये कहिए उनसे कि इस मुल्क के हर छोटे में आजादी की तारीख जद्दोजहद में कुर्बानियों में हिंदुस्तान का मुसलमान सबसे आगे आया है और इस्लाम का सबक है ये हमारे बुजुर्गों की तालीम है ये कि जब कभी मुल्क आवाज दे, मदर वतन आवाज दे, तो खड़े हो जाओ तलवार लेकर और मुल्क के दुश्मन का खात्मा कर दो जो हमारी तरफ बुरी निगाह डाल रहा है। हर वो ताकत, हर वो शख्सियत, हर वो मुल्क जो हिंदुस्तान की तरफ देखे अगर कदम बढ़ाए तो टांगे काट दो उसकी, हाथ बढ़ाए हाथ कायम कर दो उसके, जुबान हिलाए जुबान थी दो उसकी और इस मुल्क पर कुर्बान हो जाओ। ये इस्लाम का तालीम है, हमारा अकीदा है, हमारा फर्ज है। और आज हम ये कहना चाहते हैं, ऐलान करना चाहते हैं कि हिंदुस्तान की हिफाजत करना, हिंदुस्तान की हिफाजत के लिए नारे लगाना इसे मुट्ठी भर फिरका परस ताकतों का जमात होगा नहीं है। ये हम ऐलान करना चाहते हैं कि अगर कभी बुरा वक्त आया और हिंदुस्तान पे हमला हुआ तो सबसे पहले हिंदुस्तान के मुसलमान का बच्चा बच्चा खपड़ा देगा अपना, लेकिन मुल्क की ऐसी जमीन पर वो कब्जा नहीं बनेगा किसी का। तो दोस्तों साथियों, बिना किसी इरादे कमजोरी के, बिना किसी डर के, बिना किसी खौफ के सर उठा के एक खुददार मुसलमान की तरफ जिंदा रहो और मुल्क की तब्दील में अपनी मसीने की रंग भर दो, अपने खून की रंग भर दो और ऐलान करो कि हिंदुस्तान का मुसलमान इस मुल्क पर रहेगा और किसी डर के नहीं रहेगा। जितना हक नरेंद्र मोदी को है उस मुल्क के अंदर, उतना ही सामने बैठे हुए भाइयों को है उनका। जितने मुल्क वो हमारे नरेंद्र मोदी है उतने ही हमारे जगह बच्चा बच्चा है, वो किसी की ताकत नहीं है, किसी की बात का अमल नहीं है हमको इस पुलिस अधिकार की बात कर सके कि हमारी आजादी को चैलेंज कर सके। मैं आपसे ये कहने आया हूं कि मैं पढ़ता हूं बार बार
आजमगढ़ के जवानों पर दिल्ली में, बंबई में और जगह जगह जुल्म हो रहा है, गिरफ्तार किया जा रहा है उनको, उन पर आतंकवादी होने का इल्जाम लगाया जा रहा है। लेकिन ये उन फरमानवाओं को मान समझना चाहिए कि आज इन मासूम जवानों को वो मुजरिम बनाकर कटघरे में खड़ा कर सकते हैं, लेकिन वो सारा उनका इल्जाम तारीख के सामने, तारीख कटघरे में मुजरिम बनकर खड़ा होगा और इतिहास तारीख जांच करेगी, उन पर मुजरिम बनाएगी उनको। ये समझना चाहिए हमको। मुसलमान के लिए कहा जाता है कि मुसलमान को इस कीमत पर जाओ खरीद लो, छोटा मोटा होता दो उसको और दो ढाई काम करा लो उसको। और हमारी वचनबद्ध ये है कि मुसलमान जिस जगह पर बढ़ा दिया जाता है वहां वो सारे काम करता है सिवाय मुसलमान के काम नहीं। किसी होटल पर मुसलमान बैठ जाए तो आम ख्याल ये है कि वो मुसलमान का काम नहीं करेगा, बाकी सारे काम करेगा, और कोई कीमत भी दी हो तो आप उनको खरीद दो मुसलमानों को। मैं गवर्नर बना जब बीबी का, अभी आप हमारे भाइयों ने कहा वहां मौलाना मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी का बिल 10 साल से पड़ा हुआ था मंजूरी के लिए, और मौलाना मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी बनाने का जो असल क्रेडिट है वो है मोहतरे अंदर 10 गवर्नमेंट छोड़ना पड़े जात मार दूंगा उसको मैं। और मैंने उसे कहवाया उस होम सेक्रेटरी को कि मैं गुनाहगार आदमी हूँ, बाकायदा नमाज उतर नहीं करता, पढ़ता हूँ लेकिन बेहूला नमाज नहीं पढ़ता, लेकिन रमजान का महीना था, मैंने कहवाया तो कल जुमे का रोज है, कल मैं रहूंगा रोजा को, कल मैं रोजा रखूंगा, जुमे की नमाज पढ़ूंगा, तो जुमे की नमाज के बाद पहला काम भी करूंगा कि उस यूनिवर्सिटी के बिल की मंजूरी दूंगा और उसे मंजूर करूंगा। और हाँ, मैंने यही किया जुमे की नमाज के बाद मैंने उस बिल की को मंजूर किया, जब तखत किए और कहवा दिया उसको कि जाओ निकाल दो मुझको कि मैंने फॉर्म के लिए काम किया है, ये फॉर्म उसके फायदा उठाएगी। लेकिन आपसे एक बात बैठ करूं, मुसलमान हूं मैं और अनुरोध हलत कह रहा हूं आपसे कि अगर मैं गलत कह रहा हूं तो अल्लाह भी मेरा मुंह काला करे कि मेरे दिमाग में कहीं ये बात नहीं है कि मैंने अपनी कौम पर एहसान किया है। मेरे दिमाग में जरा बराबर नहीं है कि मैंने आलम खान साहब इमरान सिद्दीकी पर एहसान किया है कोई। मेरे दिमाग में ये भी नहीं है कि मैंने बहुत बड़ा तीर मारा है। मेरे दिल में जज्बा ये था कि एक मुसलमान को अपनी जमीन की आवाज सुनकर मुसलमान की तरह काम करना चाहिए और ईमानदारी के साथ अपने फर्ज अदाई करनी चाहिए। तो मैंने अपने फर्ज अदाई किए और इसलिए एक बार नहीं 10 बार किसी गवर्नमेंट ने छोड़ना पड़े तो गवर्नमेंट उठा मारती है। और मैंने इसलिए किया कि मुसलमानों के बारे में जो ख्याल था कि मुसलमान को आप चाहे जिस कीमत पर खरीद ले वो ख्याल बदल जाए और इन्हें मालूम हो कि मुसलमान बड़ी से बड़े होने को लात मार सकता है अपने कौम के लिए, परवाह नहीं करता उसकी आखिर। तो यही आपसे कहने आया हूं कि बगैर डरे किसी के, बगैर किसी के खौफ में आए, बगैर किसी इजाजत का तरीके सर उठाकर जिंदा रहिए और अपने हकूक को मांगने के लिए भीख के कटोरा हाथ मत दीजिए, दामन में फैलाइए जो भीख के दामन भूमि में फैलाइए, जो तारी गवाह है जो कौमे भीख के कटोरा लेकर अपने हाथ मांगती है उनका वजूद तारीख के समाज से हर में हरत की तरह हटा दिया जाता है, खत्म कर दी जाती है वो। लेकिन जो कौमे ईमान के साथ कुवत के साथ बाजू की कुवत के साथ अपने हकूक के लिए भीख नहीं मांगती बल्कि अपने हकूक को छीनने की ताकत रखती है, वही खबर जिंदा रहती है, वही खबर तारीख का रुका बनाती है इसका भी। तो हम हिंदुस्तानी हैं, हिंदुस्तान के रोजगार हैं, और रोजगारी का सबूत अगर मांगना चाहे कोई तो चलो जंग के उनके मैदानों में हिमालय के पहाड़ियों में और जाके दिखाओ खून तुम्हारे जीवन में ज्यादा जरूरत है कि हमारे जीवन में ज्यादा जरूरत है। हम हिमालय की पहाड़ियों को अपने खून से ललगार कर देंगे लेकिन हिंदुस्तान की एक जमीन पर कब्जा नहीं हो देंगे किसी भी ताकत का, चाहे वो चीन हो या पाकिस्तान हो। तो दोस्तों साथियों, मैं सिर्फ आप ये कहने आया हूँ कि अजीम तारीख जमीन पर यह कीजिए कि हम
सर उठाकर खुददारी के साथ जिंदा रहेंगे और बगैर घबराए फिर हमारे ताकतों का आतंकवाद का सर्वनाश कर देंगे, खत्म कर देंगे और तिरंगे झंडे की शान पूरी रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।